हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज इस वीडियो में समझेंगे फ्रेंड बीज बीज का क्या मतलब होता है। आज इस वीडियो में अच्छी तरह समझेंगे फ्रेंड। हिंदी अर्थ घबराहट, सांस की आवाज़, चालाकी, चाल। तो फ्रेंड एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। एग्जाम्पल, ही हैड ए बीज वाइल ब्रीथिंग। हिंदी अर्थ, उसे सांस लेते समय घबराहट हुई। तो फ्रेंड मैं उम्मीद करता हूँ बीज का अर्थ बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। तो आज बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।